ट्रेन में संदिग्ध स्थिति में मिले युवक युवती, यात्रियों ने दी सूचना। छपरा, बिहार छपरा से गुजर रही एक एक्सप्रेस ट्रेन में उस समय हड़कंप मच गया जब एक कोच का दरवाजा करीब 3 घंटे तक बंद रहा। यात्रियों ने जब दरवाजा खुलवाया तो अंदर एक युवक और युवती संदिग्ध अवस्था में पाए गए। सूत्रों के अनुसार यात्रियों ने इस घटना की जानकारी रेल सुरक्षा बल (आरपीएफ) को दी, जिसके बाद दोनों को पूछताछ के लिए उतारा गया। फिलहाल मामले की जांच जारी है।